So we are discussing about the modeling in data science, and then we'll be discussing about what is the actual myths about data science. So as we have discussed, modeling is just to find a function, particular distribution function, जो क्या करती है, which defines a relation. एक relation define किसके बीच में करती है, आपके input and output के बीच में. अब जो ये function होता है, ये एक normal simple function भी हो सकता है, just like a linear function, or it can be a complex function as quadratic, polynomial, sine, tan, etc. So there are basic two type of you can say categories of modeling that we apply in data science. First one is statistical modeling. Another one is algorithmic modeling. Statistical modeling, as the name suggests, is just based on the mathematical formulations by using different functions and tools to provide some kind of accurate results related to particular data. And algorithm modeling is just a basis to predict the data. That is, from bulk of data, you just need to predict the actual desired data set. So statistic modeling kya kehti hai? It is the modeling underlying data distribution. So data ka distribution hai, uske sath deal karti hai that how data is spread over a particular area or situation and related to particular problem. Also, it relates underlying relations in the data. How the data is related to a particular problem. How the data can be used effectively to solve the particular problem. ठीक है जी, उसके लिए it defines the relations between the data and the problems. Then it formulates and tests hypothesis. Hypothesis ये फॉर्मुलेट करते हैं, उसको टेस्टिंग करते हैं. हाइपोथेसिस का मतलब क्या आता है कि हम डिसाइड करते हैं एक प्री डिफाइंड रिजल्ट, हम क्या करते हैं, अज्यूम करके चलते हैं. ठीक है जी, एंड ऑन द बेसिस ऑफ दैट हम क्या करते हैं, हम उसकी टेस्टिंग करते हैं. पहले हाइपोथेसिस फॉर्मुलेट करेंगे, फिर यूजिंग द डेटा वी जस्ट टेस्ट दैट डेटा अकॉर्डिंग टू द प्रॉब्लम. कि भाई वो हाइपोथेसिस जो हमने को सेटिस्फाई कर रही है, नहीं कर रही है, डाटा करंट अंडर कंसिडरेशन जो है वो उस हाइपोथेसिस को सेटिस्फाई करने का, यानी कि हाइपोथेसिस की वैल्यू क्या है, ट्रू है या फॉल्स है, वी हैव टू आइडेंटिफाई दैट. देन वी हैव टू गिव स्टैटिस्टिकल गारंटीज. स्टैटिस्टिकल गारंटीज मैंने क्या बताया अभी, कि इट वर्क्स ऑन द एग्जैक्ट वैल्यूज. तो स्टैटिस्टिकल गारंटी का मतलब क्या है, कि इट आइडेंटिफाइज द पी वैल्यूज एंड द गुडनेस ऑफ फिट टेस्ट. P values are the values that are the possible values that can govern to the solution for a particular problem. ठीक है जी, and goodness of fit test का मतलब क्या है, कि जो आप values use कर रहे हो to identify the solution for that problem, कि भाई वो कितना effective है, तो उसकी we need to do testing for that thing. ठीक है जी, तो जो statistical modelings है वो these are very simple models जो क्या है, जो low dimensional data के लिए इफेक्टिव होते हैं, क्योंकि आप मैथमेटिकल फॉर्मुलेशंस आप यूज करते हो, तो जितना ज्यादा डेटा की क्वांटिटी कम होगी, तो मैथमेटिकल जो फॉर्मुलेशंस है वो उतने ही क्या होते हैं, इफेक्टिव होते हैं, रिलायबल होते हैं. एज द कम्प्लेक्सिटी इंक्रीजेज, एज द क्वांटिटी ऑफ डेटा इंक्रीजेज, वॉल्यूम ऑफ डेटा इंक्रीजेज, तो वहां पर क्या आती है, इट इज नॉट एज मच इफेक्टिव एज इट इज इन द लो डायमेंशनल डेटा. बट रोबस्ट स्टेटिस्टिकल एनालिसिस, लेकिन जो स्टेटिस्टिकल एनालिसिस करते हैं, दैट इज वेरी रोबस्ट. दैट मीन्स क्योंकि इट वर्क्स ऑन द एग्जैक्ट वैल्यूज एंड द एग्जैक्ट आउटकम्स आर देयर फॉर द स्टैटिस्टिकल मॉडलिंग, तो वहां पे क्या होता है, जो एनालिसिस जो होगा वो अफर्म होगा, दैट कैन बी रिलाइड, दैट कैन बी हाईली इफेक्टिव फॉर ए पर्टिकुलर सिचुएशन और द एनवायरमेंट इन विच यू आर वर्किंग. क्योंकि वो क्या कर रहे हैं, दे आर वर्किंग ऑन द डेटा, दे आर वर्किंग ऑन द वैल्यूज. ठीक है जी, there is no kind of prediction in there. ठीक है जी, तो highly robust है, लेकिन effective किसके लिए, effective for low dimensional data, यानी कि data क्या है, जहाँ पे low volume के अंदर.
Then comes algorithmic modeling. Algorithmic modeling के अंदर क्या आता है? It also finds the relation between the input and the, क्योंकि modeling का काम ही क्या है? एक function find out करना, तो input और output को क्या करें? Relate कराए, ठीक है जी? तो यहाँ पे भी एक function find out करते हैं, just like f y is equal to f x. F is a particular function जो हमें क्या करना होता है, जो our target is to find that function, ठीक है जी? तो ये जनरली डील करते हैं विद द लार्ज वॉल्यूम सेट ऑफ डेटा, यानी कि जहां पे डाटा की जो डायमेंशनलिटी है, डाटा की जो वॉल्यूम है, डाटा की जो क्वांटिटी है, दैट इज एक्सट्रीमली हाई यूज, ठीक है जी? तो वहां पे हम क्या यूज करते हैं? वी यूज एल्गोरिथमिक मॉडलिंग. इसके अंदर क्या करते हैं हम? वेरियस काइंड ऑफ एल्गोरिथम्स यूज करते हैं, जो क्या करते हैं? प्रिडिक्ट करते हैं, ठीक है जी? क्या प्रिडिक्ट करते हैं? डेटा दैट इज अप्रोप्रिएट फॉर द पर्टिकुलर प्रॉब्लम टू बी सॉल्व्ड. स्टेटिस्टिकल मॉडलिंग क्या करती है? वो मैथमेटिकल टूल्स एंड फंक्शंस अप्लाई करके वो क्या करती है? वो जनरेट करती है डेटा दैट इज इफेक्टिव फॉर द प्रॉब्लम. ये क्या करते हैं? इट प्रिडिक्ट्स, क्योंकि इसके अंदर कोई मैथमेटिकल फॉर्मुलेशंस नहीं है. इसकी ये क्या करती है? इट यूजेस द एल्गोरिथम्स व्हिच प्रिडिक्ट द डेटा दैट कैन बी अप्रोप्रिएट एंड रिलेटेड टू द पर्टिकुलर प्रॉब्लम दैट इज अंडर कंसिडरेशन, ठीक है जी? तो जनरली इसके अंदर क्या है? कॉम्प्लेक्स फ्लेक्सिबल मॉडल्स होते हैं. इसके अंदर मॉडल्स होते हैं वो हाईली कॉम्प्लेक्स होते हैं, बट दीज आर फ्लेक्सिबल इन नेचर, ठीक है? कॉम्प्लेक्स हो जाए से बात है, क्योंकि इफ डील विद द लार्ज अमाउंट ऑफ डेटा तो कॉम्प्लेक्स तो मॉडल्स होंगे ही होंगे, बट दीज आर फ्लेक्सिबल इन नेचर. फ्लेक्सिबल इन नेचर मतलब क्या है? दिस कैन बी अप्लाइड टू द वेरिंग नेचर ऑफ प्रॉब्लम्स, ठीक है जी? इट्स नॉट लाइक दैट कि एक प्रॉब्लम के लिए आपने कोई मॉडल डिजाइन कर लिया, वो सिर्फ उसी के लिए यूज होगा. यू कैन फॉर्मुलेट दैट, यू कैन कस्टमाइज दैट फॉर द अनदर प्रॉब्लम्स टू बी सॉल्व. उसके बाद क्या है? इट कैन वर्क विद हाई डायमेंशनल डाटा. यही हमने जो हम स्टार्टिंग से बता रहे हैं कि हाई डायमेंशनल जो डाटा है, जो डाटा इन ह्यूज क्वांटिटी है, तो लार्ज क्वांटिटी के अंदर जो डाटा है उसके लिए हम यूज करते हैं, बिकॉज दैट इज हाईली वेरिंग इन नेचर, और उसके लिए वी रिक्वायर सम काइंड ऑफ एल्गोरिथम्स विच कैन डील विद सच काइंड ऑफ डेटा, ठीक है जी? इट इज नॉट सुटेबल रोबस्ट स्टेटिस्टिकल एनालिसिस. यही हमने क्या बताया? स्टेटिस्टिकल जो एनालिसिस था दैट वॉज रोबस्ट इन नेचर, लेकिन ये क्या है? इट इज नॉट एज मच रोबस्ट एज दैट, बिकॉज ये क्या क्या है? इट वर्क्स ऑन द प्रिडिक्शंस ऑफ द डेटा. इट डजंट डील विद द एस्टिमेशन ऑफ द डेटा अकॉर्डिंग टू द प्रॉब्लम, ठीक है जी? तो जो इसके जो रिजल्ट्स होते हैं, जो इसके जो आउटकम्स होते हैं, दीज आर नॉट एज मच इफेक्टिव रोबस्ट एज आर फ्रॉम द स्टेटिस्टिकल मॉडलिंग, ठीक है जी? फोकस इज ऑन प्रिडिक्शन. इसका जो मेन फोकस क्या होता है? वो प्रिडिक्शन के ऊपर होता है. जो एक लार्ज वॉल्यूम सेट ऑफ डेटा है हमारे पास, जो लार्ज डेटा सेट है, उसमें से हम डेटा को प्रिडिक्ट करते हैं, विच इज ऑफ हाईली इफेक्टिवनेस टू द प्रॉब्लम ऑन विच वी आर वर्किंग, ठीक है जी? डेटा एंग्री मॉडल्स होते हैं. डेटा एंग्री मॉडल्स का मतलब क्या है? कि भाई, क्योंकि दे प्रिडिक्ट द डेटा फ्रॉम द लार्ज डेटा सेट, तो लार्ज डेटा सेट का मतलब क्या है? कि जितना ज्यादा डाटा होगा उतने ही ज्यादा क्या होंगे? मोर प्रिसाइज रिजल्ट्स इट विल जनरेट. तो डेटा एंग्री मॉडल्स का मतलब क्या है? कि उनको जितना ज्यादा डेटा दिया जाए, जो मॉडल्स, जो एल्गोरिथमिक मॉडलिंग के अंदर जो मॉडल्स या जो एल्गोरिथम्स हम यूज करते हैं, दे रिक्वायर ह्यूज अमाउंट ऑफ डेटा. तो जितना ज्यादा डाटा उनको दोगे उतना ही ज्यादा क्या होगा? इफेक्टिव रिजल्ट्स इट विल जनरेट. इसलिए इनको हम बोलते हैं डेटा एंग्री मॉडल्स. Then we come to the topic of myths of the data science. There is one general myth. Myths मतलब जो you can say जो भ्रांति जिसको हम बोलते हैं, या क्या बोलते हैं इसको, अफवाह, ठीक है, something like that. तो myths of data science क्या है? एक भ्रांति, एक मन में एक kind of ambiguity है कि भाई मशीन डज एवरीथिंग. कि भाई अगर डेटा साइंस अगर आ गई तो ये क्या कर रही है? डेटा को फॉर्मुलेट करके ऑल द वर्क विल बी डन थ्रू द मशीन्स. लेकिन ऐसा नहीं है. मशीन्स कांट डू एवरीथिंग. इट इज नेवर पॉसिबल. आप ऐसा नहीं है कि जो डेटा साइंस की जो पूरी प्रोसेस है दैट इज डन थ्रू द मशीन्स, या जो भी जो प्रोसीजर्स फॉलो हो रहे हैं वो सब कुछ मशीन्स के थ्रू हो रहा है. इट्स नॉट लाइक दैट. तो लेट्स डिबंक दिस मिथ. हम इस मिथ को क्या कहते हैं? वी जस्ट प्रोवाइड सम फैक्ट्स एंड मेजर्स इन द वेरियस कैटेगरीज ऑन द वेरियस टास्क दैट आर इन्वॉल्व्ड इन डाटा साइंस.
और उनके बेसिस के ऊपर हम आइडेंटिफाई करेंगे कि कौन कौन सा टास्क मशीन परफॉर्म करती है और कौन कौन सा टास्क क्या करते हैं, ह्यूमन बींग्स परफॉर्म करते हैं, डेटा साइंटिस्ट परफॉर्म करते हैं। ठीक है जी, तो क्लियर हो जाएगा कि भाई एवरीथिंग इज नॉट डन विद द हेल्प ऑफ मशीन्स, देयर इज द ह्यूज और एट एक्सट्रीम लेवल ऑफ इन्वॉल्वमेंट ऑफ द डेटा साइंटिस्ट इन द कंसेप्ट ऑफ डेटा साइंस। लेट्स मूव फॉरवर्ड। सबसे पहले हमने पढ़ा था जी कलेक्टिंग डेटा, डेटा साइंस के अंदर डेटा कलेक्ट करना होता है। अब डेटा व्हाट टू कलेक्ट ये कौन डिसाइड करेगा, ये मशीन थोड़ी डिसाइड करेगी, ये कौन डिसाइड करेगा, प्रोग्रामर डिसाइड करेगा, जो डेटा साइंटिस्ट है वो डिसाइड करेगा। ठीक है जी, वेयर टू कलेक्ट, डेटा कहाँ से कलेक्ट करना है ये भी मशीन को नहीं पता, ये भी कौन करेगा जी, प्रोग्रामर। जो हाउ टू कलेक्ट डेटा, डेटा कैसे कलेक्ट करना है ये भी मशीन थोड़ी बताएगी, डेटा कैसे कलेक्ट करना है ये भी किसको बताना पड़ेगा, प्रोग्रामर को, डेटा साइंटिस्ट को बताना पड़ेगा। ठीक है जी, चाहे वो एक्सपेरिमेंट्स के थ्रू कर रहे हो या आप सर्वेज के थ्रू कर रहे हो या कोई जनरल इंटरव्यूज के थ्रू कर रहे हो, वट एवर काइंड ऑफ मैकेनिज्म यू आर अप्लाइंग फॉर द कलेक्शन ऑफ द डेटा, तो दैट विल बी डिसाइडेड बाय द प्रोग्रामर। लेबलिंग द डेटा, डेटा के लेबल्स आप प्रोवाइड कर रहे हो वो भी प्रोग्रामर का काम है। एग्जीक्यूटिंग स्क्रिप्ट, ठीक है जी, इतना सारा काम कर लिया उसके बाद जो स्क्रिप्ट जो एग्जीक्यूट हो रही है, जो आप प्रोग्राम आप जो एग्जीक्यूट कर रहे हो फाइनली, दैट इज डन विद द हेल्प ऑफ मशीन। ठीक है जी, तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि सपोज ये तो फॉर एग्जांपल है कि हमने एक डाटा कलेक्शन के अंदर हमने 5 टास्क ड्राइव किए, उन 5 टास्क में से 4 टास्क आर बीइंग डन बाय द प्रोग्रामर एंड 1 टास्क इज एक्सक्लूसिवली डन बाय द मशीन। तो यहाँ पे क्या हो गया, प्रोग्रामर्स इन्वॉल्वमेंट इज हाई एज कम्पेयर टू द मशीन। तो कौन कहता है कि भाई सब कुछ मशीन कर रही है, इट्स नॉट लाइक दैट, मशीन्स आर देयर टू हेल्प अस in doing our task which are complex in nature or which are of high wearing nature, jinko hum kya kar sakte we manually can deal with, but there can be errors or the chances of errors, to us cheez ko avoid karne ke liye we design machines taki wo hum kya kar sake, humne ek baar machine ko soch samajh ke acche se planning ke sath usko implement kar diya machine ko, ab wo machine us kaam ko help karne mein hamari kya karegi, help karegi ताकि इफेक्टिवनेस और जो रिलायबिलिटी है जो टास्क की वो अचीव हो सके। ठीक है जी, तो कलेक्शन ऑफ डाटा में आपने देख लिया कि मशीन का बहुत ही कम इन्वॉल्वमेंट है, मोस्ट ऑफ द टास्क इज डन बाय द प्रोग्रामर। देन स्टोरिंग डाटा, स्टोरिंग डाटा के अंदर व्हाट स्कीमा, डाटा स्टोर करने के लिए आपको एक डाटाबेस चाहिए, अब उस डाटाबेस का क्या स्कीमा होगा, क्या उसका डिजाइन होगा, क्या उसका लेआउट होगा, ये कौन डिसाइड करता है, मशीन थोड़ी करेगी, ये प्रोग्रामर जो डिजाइनर्स जो होते हैं वो डिजाइन करते हैं। ठीक है जी, कि उसका स्कीमा क्या होगा, विच फाइल सिस्टम टू यूज, ये भी प्रोग्रामर डिसाइड करता है। मशीन क्या प्रोवाइड करती है, उसको रिसोर्सेज प्रोवाइड करती है, लेकिन वो सिस्टम क्या यूज करना है, फाइल सिस्टम, वो कौन डिसाइड करेगा, वो प्रोग्रामर डिसाइड करेगा। उसके बाद प्रोसेसिंग डेटा, प्रोसेसिंग डेटा के अंदर क्या है आपका, डोमेन नॉलेज रिक्वायर्ड इन रैंगलिंग एंड मंगिंग डेटा, जो डोमेन नॉलेज की जरूरत होती है डेटा के अंदर, डेटा के रैंगलिंग एंड मंगिंग के अंदर जो हमने पढ़ा था उसके अंदर, वो काम कौन करेगा, प्रोग्रामर्स जॉब इट इज, जो डेटा को प्रोसेस करने के लिए उसमें से जो डेटा को आप सिस्टम के अंदर लोड करवा रहे हो, तो दैट इज द टास्क ऑफ द प्रोग्रामर नॉट द मशीन। व्हाट डाटा टू क्लीन, डेटा क्लीनिंग कर रहे हो उसके अंदर क्या डाटा क्लीन करना है, क्या डाटा रिमूव करना है, क्या डाटा ऐड करना है, कहाँ पे आपको कोई एरर्स रिमूव करने हैं, कोई ग्रामेटिकल एरर्स है या स्पेलिंग एरर है, तो कौन डिसाइड करेगा जी, प्रोग्रामर। हाउ टू क्लीन, कैसे क्लीन करना है, प्रोग्रामर हैज टू नो व्हाट टू क्लीन यूजिंग स्टेटिस्टिक्स, उसको स्टेटिस्टिक्स स्टैटिस्टिकल एनालिसिस अप्लाई करके उसको आइडेंटिफाई करना पड़ेगा कि क्या डेटा को, कि डेटा को क्लीन कैसे करना है, तो दैट इज ऑल्सो द जॉब ऑफ द प्रोग्रामर। स्टडी एंड इंटीग्रेट, उसको डेटा को स्टडी करना और उसको इंटीग्रेट करना एक पर्टिकुलर प्रॉब्लम के लिए, तो दैट इज ऑल्सो द प्रोग्रामर्स जॉब। मल्टीपल फॉर्मेट्स, डिफरेंट फॉर्मेट्स जो होते हैं डेटा के जो हैंडल करने होते हैं, तो प्रोग्रामर डिसाइड करेगा जी कि किस फॉर्मेट के साथ आपको काम करना है, व्हाट फॉर्मेट टू वर्क विद। ठीक है जी, उसके बाद मशीन क्या करती है, मशीन हेल्प्स इन एग्जीक्यूटिंग स्क्रिप्ट्स फॉर प्रोसेसिंग लार्ज अमाउंट्स ऑफ डाटा। उसके बाद डाटा की प्रोसेसिंग होती है, वहां पे मशीन क्या करती है, आपको हेल्प करती है, यानी कि मोस्ट ऑफ द टास्क इज डन विद द हेल्प ऑफ
programmers or the human being, you can say in general sense. So machines are at a very low level. Then comes describing data. Describing data. डेटा को आप डिस्क्राइब करते हो तो उसके अंदर सबसे पहले विच कॉलम्स, कौन सा जो आपका जो डाटा पूरा आपने डाटा को स्टोर करवा रखा है कहीं डेटाबेस के अंदर, ठीक है जी, या डाटा वेयर हाउस के अंदर, तो वहां पे कौन सा डाटा आपके लिए यूजफुल है वो कौन डिसाइड करेगा? प्रोग्रामर. विच कॉलम्स टू बी यूज फॉर पर्टिकुलर प्रॉब्लम, तो वहां पे प्रोग्रामर क्या करेगा, उसको डिसाइड करेगा कौन से डाटा को यूज करना है और वो किस कॉलम के अंदर. विच प्लॉट्स, कौन सा फॉर्मेट किस प्रॉब्लम के लिए यूज होगा, किस प्रॉब्लम के लिए, किस फॉर्मेट, किस स्पेसिफिक सिनेरियो के अंदर आप उस डेटा को यूज करोगे, वेदर इट इज ह्यूमन रीडेबल फॉर्मेट, तो ये कौन डिसाइड करेगा? प्रोग्रामर. स्टडी ट्रेंड्स, जो ट्रेंड्स क्या होते हैं ओवर ए पीरियड ऑफ टाइम, जो आप किसी डेटा को एनालाइज करते हो, ठीक है जी, उसको स्टडी करते हो, तो वो क्या होते हैं? ट्रेंड्स होते हैं. तो उन ट्रेंड्स को स्टडी करने का काम किसका है? प्रोग्रामर का. प्रोग्रामर डिसाइड करेगा कि कौन से ट्रेंड्स हैं वो मशीन यूज करेगी, ठीक है जी, कौन सा इफेक्टिव डेटा है, कौन सा इफेक्टिव डेटा दैट इज डिवाइंड थ्रू द ट्रेंड्स, जिसको हम इफेक्टिवली यूज कर सकते हैं उस पर्टिकुलर प्रॉब्लम को या सिचुएशन को हैंडल करने के लिए, ठीक है जी. तो वहां पे वो भी डिसाइड कौन करता है? प्रोग्रामर. यूज मशीन करेगी उसको, लेकिन डिसाइड कौन करेगा कि विच ट्रेंड टू यूज, तो दैट इज द टास्क ऑफ प्रोग्रामर. उसके बाद मशीन का सिर्फ एक ही काम है, एग्जीक्यूट स्क्रिप्ट्स बाय मशीन टू फॉर्मुलेट लार्ज अमाउंट्स ऑफ डाटा. यानी कि ये सिर्फ क्या करती है, एग्जीक्यूशन के लिए हेल्प में काम आती है, बाकी सारे काम कौन करता है? प्रोग्रामर करता है डिस्क्राइबिंग डाटा के अंदर भी. उसके बाद मॉडलिंग डाटा, आप कोई हाइपोथेसिस जनरेट कर रहे हो, आप कोई मॉडल प्रपोज करने लग रहे हो, आप कोई एल्गोरिथम्स यूज करने लग रहे हो, ठीक है जी, आप ट्रेनिंग करने लग रहे हो, तो ये सारा कौन है? प्रोग्रामर. ये सारे काम कौन कर रहा है? प्रोग्रामर कर रहा है. एस्टिमेट पैरामीटर्स आर लर्न्ड बाय द मशीन. फिर उसके बाद जो एस्टिमेशन वगैरह जो होता है, जो पैरामीटर्स जो डिसाइड होते हैं, जो पैरामीटर्स फॉर्मुलेट होते हैं, वो कौन करता है? दैट आर लर्न्ड बाय द मशीन. वो मशीन यूज करती है, उनको लर्न करती है, किस लिए? ताकि ऑप्टिमाइज कर सके रिजल्ट्स को, ऑप्टिमाइज कर सके सॉल्यूशंस को बाय यूजिंग लर्निंग एल्गोरिथम्स. जो लर्निंग एल्गोरिथम्स जो डिफाइंड होती हैं, ठीक है जी, जो एल्गोरिथम्स आप यूज करते हो एल्गोरिथमिक मॉडलिंग के अंदर, वो एल्गोरिथम्स के थ्रू क्या करती है? मशीन लर्न करके उसको क्या करती है? ऑप्टिमाइजेशन का काम करती है, ठीक है जी. यानी काम सारा कौन कर रहा है? प्रोग्रामर कर रहा है. मशीन सिर्फ क्या कर रही है? उसका ऑप्टिमाइजेशन में हेल्प करने लग रही है, ठीक है जी. दिस वॉज ऑल अबाउट द मिथ्स in data science. और किसी को डाउट है तो बताओगे यहाँ तक?